بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم پیرنٹس اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہاؤ آر یو آل؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور ہماری جو آن لائن کلاسز اور لیکچرز چل رہے ہیں، آپ ان کو بہت زیادہ سیریس لے رہے ہوں گے اور اس میں انٹرسٹ بھی لے رہے ہوں گے اور اپنا ہوم ورک بھی ٹائم پہ کرتے ہوں گے. اوکے اسٹوڈنٹس، ایز یو نو دیٹ وی ہیو ڈن چیپٹر نمبر 2 آلسو، وچ از اباؤٹ واٹ؟ کس کے بارے میں تھا؟ یس، دیٹ از اباؤٹ میپس. اوکے، ہم لوگوں نے میپس کے بارے میں پڑھا. اینڈ دین وی ہیو آلسو اسٹڈیڈ، وی ہیو آلسو لرنڈ اباؤٹ دی کانٹیننٹ اینڈ اوشنس. اینڈ آپ لوگوں نے میپس بھی دیکھے. اوکے، اور اس کے ساتھ آپ لوگوں نے وہاں پہ ڈفرینٹ کس طرح اس کے پارٹس، وہ سب کچھ ہم نے بار بار ڈسکس کیا. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا. اسٹل اگر کوئی کنفیوژن ہے لیکچرس میں تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. رائٹ، اچھا آج ہم کریں گے کیا؟ یس، ٹوڈے وی ول ڈو دا ایکسرسائز آف چیپٹر 2. ہم چیپٹر 2 کا ایکسرسائز کریں گے. اوکے، فرسٹ ہم جائیں گے بک پہ. ہم بک میں جو ورک پیج ہیں سب سے پہلے وہ کریں گے. سو فار دس یو ہیو ٹو ٹیک آؤٹ یور سوشل اسٹڈیز بک، اوکے، یور ٹیکسٹ بک اینڈ اسٹیشنری. اوکے، اینڈ یس یور نیٹ نوٹ بک آلسو. اوپن پیج نمبر 11. پیج نمبر 11 پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ٹاپ پہ سب سے پہلے ہمارا پارٹ اے ہے. وی ول ڈو دا پارٹ اے فرسٹ. اوکے، یو ہیو گیون اے شیٹ، ایک آپ لوگوں کو فیکٹ شیٹ دیا گیا ہے. اینڈ وچ یہاں پہ ہیڈنگ ہے نیمس آف کانٹیننٹس اینڈ نیمس آف اوشنس. آپ کو ایک سائڈ پہ کانٹیننٹس کے نیمس لکھنے ہوں گے. آپ لوگوں کو ہاؤ مینی کانٹیننٹس آر دیئر؟ یس، 7. تو آپ لوگوں کو 7 نمبر، ساتھ میں یہ بلینک لائن بھی دی گئی ہے جو کہ ہم نے فل کی ہے آپ لوگوں کے لیے. اور اسی طرح نیمس آف اوشنس بھی ہے. سو ہاؤ مینی اوشنس آر دیئر؟ یس، گڈ، دیر آر 5 اوشنس. یہاں پہ 5 نمبر اور ساتھ میں آپ لوگوں کو بلینک شیٹ جو کہ ہم نے فل کی ہے آپ لوگوں کے لیے. رائٹ، اچھا سب سے پہلے ہم یہاں سے شروع کریں گے، کانٹیننٹس کی طرف آئیں گے. اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہے نا ہاؤ مینی کانٹیننٹس آر دیئر؟ 7. اینڈ وٹ آر دیئر نیمس؟ ہو ول ٹیل می؟ یس، اوکے، فرسٹ ون از نارتھ امیریکا، دین ساؤتھ امیریکا، دین ایشیا، افریقہ، یورپ، اوشینیا اینڈ انٹارکٹیکا. سو دیئر آر 7. کتنے کانٹیننٹس ہو گئے؟ 7 کانٹیننٹس. اوکے، نارتھ امیریکا، ساؤتھ امیریکا. اسپیلنگس آر کلیئر؟ سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو اسپیلنگس کی؟ اوکے، ایشیا، افریقہ، یورپ، اوشینیا اینڈ انٹارکٹیکا. سو یہ ہو گئے کتنے کانٹیننٹس؟ 7 کانٹیننٹس وتھ دیئر نیمس. اوکے، ناؤ یو ول ہیو ٹو ٹیل می دا نیمس آف دا 5 بگ اوشن ایز وی ہیو ڈسکسڈ. اوکے، سو وٹ آر دا نیمس آف 5 اوشن؟ فرسٹ ون از پیسیفک اوشن. وچ ون اوشن؟ پیسیفک اوشن. کین یو سی اسپیلنگ از کلیئر؟ دین سیکنڈ اوشن از اٹلانٹک. وٹ از دا نیم آف دا سیکنڈ اوشن؟ اٹلانٹک. اوکے، دا تھرڈ اوشن از انڈین اوشن. وچ اوشن؟ انڈین اوشن. اوکے، دین فورتھ نمبر اوشن از آرکٹک. واٹ؟ آرکٹک. اوکے، دین وی ہیو سدرن اوشن. اوکے، سو وی ہیو 1, 2, 3, 4, 5 بگ اوشنس اینڈ دیئر نیمس آر ہیئر وتھ کریکٹ اسپیلنگ. سو یو ول فرسٹ رائٹ اٹ ان یور بک. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ لوگوں نے کاپی کرنا ہے اور اپنے بک کے اس ورک شیٹ میں آپ لوگوں نے نیٹ اینڈ کلین لکھنا ہے. اوکے، 7 کانٹیننٹس کے نام اور ساتھ میں یہ 5 اوشنس کے نام آپ نے نیٹ اینڈ کلین بک میں لکھنا ہے. دین آپ لوگوں نے اپنی نیٹ نوٹ بک میں اس کو ٹرانسفر کرنا ہے. رائٹ، از اٹ کلیئر؟
names of continents and names of ocean. कोई confusion तो नहीं है. Okay, now let's move towards the next part. ये वर्क पेज पे है. That is part B. आप लोगों को दिया गया है एक map. Can you see here? ये एक मैप दिया गया है आप लोगों को, जिसके साथ है उसकी की. लुक एट दिस, दिस इज द की ऑफ दिस मैप. अच्छा, फिर ये आपको रोज जो दिखाई दे रहा है, दिस इज डायरेक्शन. इसमें आपको फोर डायरेक्शंस दिए गए हैं. देन इसके नीचे आप आ जाए तो आपको इसी मैप का स्केल भी दिया गया है. दिस इज अ कंप्लीट मैप विथ थ्री कंपोनेंट्स, की, डायरेक्शन एंड स्केल. ओके, अच्छा, ऑन द बेसिस आपसे कहा गया है लुक एट दिस मैप ऑफ एन इमेजिनरी एरिया. ये एरिया इमेजिन किया गया है, किसी जगह का वो नहीं है एग्जैक्ट. एंड देन आंसर द क्वेश्चंस ऑन पेज 12. दिस इज पेज 11, राइट. अच्छा, आप लोगों ने इस मैप को बहुत केयरफुली स्टडी करना है और आपने खुद फिर नेक्स्ट पेज 12 पे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके आंसर्स लिखने हैं. आई विल गाइड यू, ओके, बट ये काम आप लोगों ने खुद करना होगा. सो टर्न ओवर पेज नंबर 12. यस, पेज नंबर 12. द फर्स्ट क्वेश्चन अबाउट दैट इमेज इज वेयर इज आइलैंड आई, सॉरी आइलैंड वन. ओके, वेयर इज आइलैंड वन, यानी कि मैप पे आइलैंड वन कहाँ पे है. ओके, अगेन आप लोग पेज 11 पे आ जाए इस इमेज की तरफ. ओके, सो यू विल हैव टू फाइंड आइलैंड वन ऑन दिस, ठीक है, इमेज. इस इमेज में आपने आइलैंड वन को फाइंड करना है जो कि ये है, लेकिन ये किस डायरेक्शन में है. आपको डायरेक्शंस गिवन है, ईस्ट में है, नॉर्थ में है, साउथ में है या वेस्ट में है, राइट. ये आपने आइलैंड वन की बताना है कि वेयर इज इट, और है ये यहाँ पे, बिल्कुल आपको क्लियरली दिखाई देगा. नाउ पेज 12 अगेन, योर सेकंड क्वेश्चन इज हाउ मेनी होटल्स आर देयर. योर क्वेश्चन इज हाउ मेनी होटल्स आर देयर. ओके स्टूडेंट, यू कैन, आप लोग इस की से हेल्प ले सकते हैं. अच्छा, अभी आपको जो मैंने आइलैंड दिखाया है ना, तो आइलैंड का सिंबल जो है, अच्छा आइलैंड जो है यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे खुद ही मार्क किया है, लेकिन चूंकि ये ब्लॉक्स आपको दिखाए गए हैं तो आपको होटल का नहीं पता है. होटल के लिए ये सिंबल दिया गया है. कैन यू सी, दिस इज अ सिंबल फॉर होटल, राइट. तो आप लोगों ने काउंट करने हैं इस इमेज में कि कितने होटल्स है, कि इस इमेज में कितने होटल्स है. हाउ मेनी होटल्स आर देयर इन दिस इमेज, और फिर आपने उन का नंबर जो है वो आंसर में लिखना है. अगेन पेज 12. योर थर्ड क्वेश्चन इज हाउ मैनी किलोमीटर्स इज इट बाय रोड फ्रॉम आइलैंड वन टू आइलैंड टू. योर क्वेश्चन इज हाउ मैनी किलोमीटर इज इट बाय रोड फ्रॉम आइलैंड वन टू आइलैंड टू. ओके स्टूडेंट, लुक एट हियर दिस इमेज अगेन. आपसे कहा गया है कि आइलैंड वन से आइलैंड टू तक जाने के लिए इनके बीच बाय रोड कितना डिस्टेंस है. अच्छा, डिस्टेंस को सबसे पहले आप लोगों ने डिस्टेंस कैलकुलेट करने से पहले जाना है अपने उस पे स्केल पे जाना है, ठीक है. इधर आ जाइए, आपका स्केल है. स्केल में आप लोगों ने क्या, 1 सेंटीमीटर को इक्वल किया गया है 1 किलोमीटर के. आप लोगों को रूलर लेना पड़ेगा, अपना स्केल जो होता है, राइट. अच्छा, उसमें एक साइड पे आप लोगों को सेंटीमीटर्स गिवन होते हैं, राइट. तो आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ से बिल्कुल स्ट्रेट अपना रूलर या जो अपना स्केल है वो रखना है, ठीक है, आइलैंड वन से आइलैंड टू तक. और आपने सेंटीमीटर्स में कैलकुलेट करना है, ठीक है, सेंटीमीटर में कैलकुलेट करना है कि आइलैंड वन से आइलैंड टू का डिस्टेंस कितना है, राइट. सपोज अगर वो 5 सेंटीमीटर है तो आपने फिर बोलना नहीं है कि उधर 5 सेंटीमीटर नहीं लिखना है, क्योंकि सेंटीमीटर तो हमारे लिए, हमारे पास मैप के लिए है, आपने किलोमीटर्स में लिखना है. तो आप लोगों ने क्या लिखना
रखना है डिस्टेंस बिटवीन आइलैंड 1 to 2, लेट सपोज अगर वो 5 सेंटीमीटर है तो आप लोगों ने 5 किलोमीटर्स लिखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने स्केल बनाया है कि 1 सेंटीमीटर को हमने इक्वल लिया है 1 किलोमीटर को, यानी अगर हम डिस्टेंस यहाँ पे इनके बीच मेंशन करेंगे तो वो डिस्टेंस जो होगा वो हम किलोमीटर्स में मतलब उसको इमेजिन सपोज कर लेंगे कि वो किलोमीटर में है। तो अगर 5 सेंटीमीटर है तो आपने फिर वहाँ लिखना है 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 किलोमीटर, सो 5 सेंटीमीटर इज इक्वल टू हाउ मेनी किलोमीटर्स, 5 किलोमीटर्स, राइट। सो यू विल हैव टू कैलकुलेट बाई योर ओन, आप लोगों ने खुद स्केल लेके ये कैलकुलेशन जो है वो करनी है। योर क्वेश्चन 4 इज हाउ फार इज इट बाय द सी। यहाँ पे आप लोगों से आइलैंड 1 के बारे में पूछ रहे हैं ना कि ये सी से कितना दूर है। सो लेट्स सी, लुक एट हियर स्टूडेंट, दिस इज आइलैंड 1। आप लोगों ने अगेन रूलर स्केल अपना लेना है, ठीक है, और ये आपको ये सी है, ये आइलैंड 1 है, ये ब्लू पोर्शन जहाँ से शुरू हो रहा है यहाँ से यहाँ तक आपने स्ट्रेट रूलर रखनी है स्केल, और आपने काउंट मतलब कैलकुलेट करना है। आप लोगों ने ये देखना है कि यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस जो है वो कितना है, कितने सेंटीमीटर्स में आ रहा है। तो फिर अगर वो 2 सेंटीमीटर में है तो आप लोगों ने फिर 2 किलोमीटर्स लिखना है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पर 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 किलोमीटर, राइट। तो आप लिखो कि सेंटीमीटर, सपोज अगर 1.5 सेंटीमीटर है तो 1.5 किलोमीटर लिखना है, और अगर 2 सेंटीमीटर है तो 2 किलोमीटर डिस्टेंस फ्रॉम द सी। ओके, योर लास्ट क्वेश्चन इज अबाउट दैट इमेज, इन विच डायरेक्शन डज द रेलवे रन। ओके, इन विच डायरेक्शन डज द रेलवे रन। स्टूडेंट यू हैव टू सर्च, आपने पहले रेलवे को इसी इमेज में ढूंढनी है रेलवे, तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पे रेलवे ट्रैक, ये जो आपको दिखाई गई है ये चीज़, ये क्या है, दिस इज़ रेलवे ट्रैक। ओके, ये तो ऑफकोर्स ये तो आपने ये बताना है कि ये जो रेलवे लाइन है, रेलवे रन किस डायरेक्शन से, किस डायरेक्शन की तरफ जो है ये मूव कर रहा है, आपने डायरेक्शन मेंशन करना है, राइट, फ्रॉम विच डायरेक्शन टू विच डायरेक्शन, राइट। ओके ओके, दैट वाज ऑल अबाउट पार्ट बी, जिसमें आपको एक इमेज दिखाया गया था और उसके से रिलेटेड क्वेश्चंस किए गए थे, और वो क्वेश्चन आप लोगों ने खुद करने हैं बहुत केयरफुली। उस इमेज को स्टडी करने के बाद मैंने आपको साथ साथ समझाया भी, आई होप कि ये आप लोगों के लिए करना बहुत ईजी होगा। अब आते हैं पार्ट सी की तरफ, राइट। तो पार्ट सी में आपसे क्या कहा गया है, क्या मांगा गया है, ऑन अ मैप ऑफ द एरिया वेयर यू लिव फाइंड द फॉलोइंग प्लेसेस। इसके लिए आपको क्या करना है स्टूडेंट, कि आप लोगों ने एक मैप बनाना है, किस कहाँ का मैप बनाना है, वेयर यू लिव। ओके स्टूडेंट, इसके लिए आपको क्या करना होगा, चूँकि इस तरह तो आप लोग मैप नहीं बना सकते हैं ना, क्योंकि आपको पता नहीं है कि आपके एरिया के किस साइड पे आपका ये स्कूल है या कोई नियरेस्ट मास या कोई होम, तो का तो पता होगा लेकिन बाकी चीज़ें, तो आपको क्या करना होगा इसके लिए, मैं आपको बता रही हूँ, आप लोगों को गूगल मैप वहाँ पे जाना होगा, और GPS बाय GPS आप लोगों ने अपने जगह को उसमें लोकेट करना है ना, तो उसमें आप लोगों को आपके जो एरिया है उसका मैप आ जाएगा, और उसकी जो सराउंडिंग्स है उसमें वो भी आ जाएगा, और पूरा कुछ उसमें वो स्कूल हो या नियरेस्ट कोई मॉस्क हो या फिर अगर कोई ट्रेन या बस स्टेशन है, तो फिर आप उसका इमेज ले लोगे और उसको देख के उसका एक रफ सा एक सिंपल सा स्केच जो है वो अपनी नीट नोटबुक में बना लोगे, तो आप लोगों के लिए भी बहुत इजी रहेगा। गूगल मैप में जाकर अपने एरिया को लोकेट करें, तो वहाँ पे आप लोगों को कंप्लीट आपके एरिया के बारे में एक मैप जो है वो मिलेगा, तो उसकी मदद से फिर आप एक रफ सा मैप अपने नीट नोटबुक में ड्रॉ कर सकते हैं, इट विल बी ईजी फॉर यू, ठीक है। इसके अलावा पार्ट डी में आप लोगों से पूछा गया है के विच अदर इम्पॉर्टेंट प्लेसेस कैन यू फाइंड ऑन द मैप ऑफ योर एरिया। अदर इम्पॉर्टेंट एरियाज प्लेसेस अगर आपके उस मैप में आपके होम के सराउंडिंग में है, तो वो भी आप लोग यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, वट एवर जो भी हो, राइट। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट योर वर्क पेज, इज इट क्लियर, आई होप कि आप लोगों को कोई मुश्किल नहीं होगी। فَعَنَّا بِمَا عَلَّمْتَنَا
وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علماً.